नया है क्या आपके पास? सीटीआर के सिवा कोई ब्रांड है क्या? ये हमारे पास हमटो का रीस्टॉक हो चुका है ब्रांड। ये काफी कंफर्टेबल शूज आता है, स्नो प्रूफ रहेगा, वाटर प्रूफ रहेगा, 100% ओरिजिनल रहेगा, नॉन स्लिपरी सोल रहेगा, इसका रबर का सोल आएगा। अंदर काफी कंफर्टेबल कुशनिंग किया गया है, यहाँ से पूरा पैक है, हमटो का ब्रांडिंग है और एक काफी अच्छा कलर है, मेरा फेवरेट कलर है। ये लाइट ग्रे आएगा, इसमें ये डार्क ग्रे आ जाएगा और इसके अंदर ये बेज कलर आ जाएगा। 6 to 10 साइजेस अवेलेबल है। और ये शूज केदारकंठा ट्रैक हो, हिमाचल प्रदेश हो, कश्मीर हो, लद्दाख हो, एवरेस्ट बेस कैंप हो, सबके लिए चलेगा। ये माइनस डिग्री के लिए बेस्ट है और सह्याद्री में भी चलेगा ये शूज। और ये शूज लेने के लिए कहाँ पे आना पड़ेगा? ये शू वॉक रास्तापेट पुणे, अगर आपको चाहिए तो शू वॉक में कांटेक्ट कर सकते हो।